मोनालिसा की खूबसूरत आंखें बन गईं, उसके लिए बड़ी परेशानी। इज्जत बचाकर महाकुंभ से भागना पड़ा। मोनालिसा एक सीधी सादी लड़की थी जो अपने परिवार का पेट पालने के लिए महाकुंभ में ईमानदारी से मेहनत करना चाहती थी, लेकिन उसे क्या पता था कि उसकी मासूमियत और खूबसूरत आंखें उसके लिए एक बड़ी परेशानी बन जाएंगी। जब मेले में लोगों ने मोनालिसा की खूबसूरत आंखें देखी तो उनकी नीयत खराब हो गई। लोग उसकी मासूमियत का फायदा उठाना चाहते थे। हद तो तब हो गई जब हजारों की भीड़ मोनालिसा पर टूट पड़ी और जिस भीड़ से मोनालिसा को बचाने के लिए उसका भाई भी जख्मी हो गया। मोनालिसा को धमकी तक दी गई और कहा गया कि अगर उसे मेले में अपना सामान बेचना है तो उसे फोटो खिंचवानी पड़ेगी। क्या ऐसे लोग जो माँ बहन की इज्जत करना नहीं जानते महाकुंभ जैसे पवित्र स्थल पर आने के लायक हैं? कमेंट